السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان، فيقول أحدهما: اللهم أعطي منفقا خلفا، ويقول الآخر: اللهم أعطي منفقا تلفا، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. دوستو، بزرگوں اور بھائیو، دین اسلام جو اللہ تعالی نے ہمیں دیا ہے، وہ اللہ نے پسند کر کے دیا ہے. آپ کو جس سے محبت ہوتی ہے، آپ اس کو کوئی ہدیہ دیتے ہیں، تحفہ دیتے ہیں، تو آپ پسند کر کے دیتے ہیں. تو اللہ نے کہا کہ دین اسلام ہم نے تم کو پسند کر کے دیا ہے. یہ ہمارا پسندیدہ دین ہے جس کا نام اسلام ہے، اور یہ دین کامل بھی ہے، مکمل بھی ہے. اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ آج کا دن میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا، اپنی نعمت تام کر دی. تو گویا کہ دین اسلام ایک نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ نے بطور انعام کے، احسان کے، اکرام کے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو پسند کر کے دیا ہے. ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ اسلام کو بطور دین کے میں نے تمہارے لیے پسند کیا ہے، یہ اللہ کی پسند ہے. ومن یبتغ غیر الاسلام دینا فلا یقبل منہ، جو اسلام کو چھوڑ کر کوئی اور دین دھرم اپنائے، پسند کرے، اللہ فرماتے ہیں فلن یقبل من، اللہ تعالیٰ اس کو ہرگز قبول نہیں کریں گے. عربی جاننے والوں کو پتا ہے لا یقبل لن یقبل میں کیا فرق ہے، کہ لا یقبل معنی قبول نہیں کرے گا، اور اس پر لا کے وجہ لن داخل کریں گے تو تاکید ہوتی ہے، ہرگز قبول نہیں کریں گے، کسی صورت میں قبول نہیں کریں گے. اگر تم نے دین اسلام کو چھوڑ کر کوئی اور دھرم اپنایا، کوئی اور دین اپنایا، اللہ تعالیٰ کے ہاں بالکل پسند نہیں. اسی لیے قبر میں سب سے پہلے جو سوال ہوگا، ما دین ہوگا، آپ کا دین کیا ہے؟ یہودیت ہے، نصرانیت ہے، بت پرستی ہے، مجوسیت ہے، یا وہ دین ہے جو آخری نبی لے کر تمہارے پاس آئے تھے؟ اگر زندگی میں دین کو اپنایا تھا اور دین پر چلا تھا اور دین کی تمام احکام کو اپنی زندگی میں لاگو کیا تھا، تطبیق و تنفیذ کی تھی، تو آسانی سے سوال ہوگا، جواب ہوگا دینی الاسلام،
कि मेरा दीन इस्लाम है, और अगर जबानी जमा खर्च थी, नाम तो लिया था दीन का जिंदगी में, लेकिन सारी चीजें दीन के खिलाफ थी, तो उलमा लिखा कि वहां जवाब देना आसान नहीं होगा। हम समझते हैं कि बहुत आसान है, दीन अल इस्लाम कहने में क्या लगता है, याद कर लेंगे, रट लेंगे, जैसे बच्चे रट के सबक सुना देते हैं, ऐसा रट लेंगे, कब्र में जब पूछेंगे मुनकर नकीर तो जवाब दे देंगे दीन अल इस्लाम। ऐसा नहीं है, हदीस में आता है कि जैसे जियोगे वैसे मरोगे, जैसे मरोगे वैसे उठाए जाओगे। जो जिंदगी में, जिंदगी के दौरान जो कुछ चीज़ें जिंदगी में थी, हयात में थी, वही मरने के बाद सामने आएंगी। तो अगर जो इस्लाम हमारा दीन है, ये इसकी बहुत सारी खूबियाँ हैं। ये दीन, दीन इस्लाम दीन इल्म भी है, इसकी बुनियाद इल्म पर है। ये दीन फितरत भी है, अलिफ ये फितरत के माने कि कोई मुश्किल नहीं है। जैसे फितरी तौर पर आदमी बड़ा होता है, फितरी चीज़ें उसके अंदर आती हैं, बोलता है, देखता है, सुनता है, खाता है, पीता है, चलता है, ये फितरी तौर पर है। फरमाते हैं इस तरह दीन, ये दीन, दीन इस्लाम दीन फितरत है, इस पर चलने में, इसके अहकाम पर अमल करने में कोई जीक नहीं है, तंगी नहीं है, कोई उलझन नहीं है। ये बात अलग है कि अगर किसी आदमी को दीन इस्लाम मुश्किल लग रहा है, तो उसकी मिसाल ऐसी है जैसे किसी बीमार को शहद कड़वा लगे। बीमार हो जाए तो शहद कड़वा लगता है, हालांकि शहद कड़वा नहीं है, शहद तो मीठा होता है, कोई भी चखे उसे मीठा ही लगेगा। लेकिन अगर किसी आदमी को शहद कड़वा लगे, तो इसका मतलब यह कि साहब उसका मिजाज खराब हो गया, उसे अपना इलाज कराना चाहिए ताकि उसे शहद मीठा लगे। तो इस तरह दीन इस्लाम अगर किसी को मुश्किल नजर आता है, तो उसका, उसके मिजाज की खराबी है। इसलिए कि अल्लाह ने साफ कहा है, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह ताला अपने बंदों में से किसी बंदे को इतना ही करने को फरमाते हैं जो कर सकता है। अल्लाह ताला ने किसी गरीब से नहीं कहा कि ज़कात दो, किसी गैर मुस्तसी से नहीं कहा कि हज करो, किसी बीमार से नहीं कहा कि साहब खड़े होकर ही नमाज पढ़ना ज़रूरी है, बैठ के पढ़े तो नहीं होगी, किसी बीमार से नहीं कहा कि हर हाल में रोज़ा रखो। बहुत आसान है। तो दीन इस्लाम दीन फितरत है, और दीन बहुत आसान और सहल है। तो ये दीन इल्म भी है, दीन फितरत भी है। इसी तरह ये दीन दीन इन्फाक है। ये तमहीद इसलिए मैं बांध रहा हूं कि आगे जो बात कहना चाहते हैं वो समझ में बात आए। दीन दीन इन्फाक है, इंसाक नहीं है। यानी हमारा दीन जो है अपने मानने वालों से कहता खर्च करो, जमा करके ना रखो। जमा करने वाला अल्लाह के यहाँ मबूज है, खर्च करने वाला अल्लाह का महबूब है। नमाज की इतनी ताकीद नहीं की है कुरान में तफसीली तौर पर, फर्ज पढ़ लिया काफ़ी है, नफले पढ़ो ठीक है, ना पढ़ो कोई हर्ज नहीं है। हज कर लिया जिंदगी में एक मरतबा ठीक है, नफला हज करो कोई मसला नहीं है। ज़्यादा नफली हज की शरीयत ने, कुरान ने तरगीब नहीं दी है। कुरान में आपको कहीं नहीं मिलेगा नफली हज करो, करो ठीक है, सवाब है। लेकिन दो चीज़ों की कसरत करने का अल्लाह के कलाम में जिक्र है, वो एक है कि अल्लाह को खूब याद करो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू उज़्कुरुल्लाहा ज़िक्रन कसीरा वसब्बिहूहु बुकरतन व असीला। ईमान वालों अल्लाह को कसरत से याद करो, उठते बैठते चलते फिरते लेटे, गमी में खुशी में सफर में हजर में सेहत में बीमारी में गिना में फ़क्र में जवानी में बुढ़ापे में, जहां हो जिस हाल में हो अल्लाह को खूब याद करो। उलमा ने एक अजीब नुक्ता बयान किया है, जब बैतुल खला से आदमी फारिग होकर आता है तो कहता गुफरान अल्लाह माफ फरमा दे। अब यहां बैतुल खला से आया तो कौन सा गुनाह करके आया है?
आगे वाली दुआ तो समझ में आती है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हबा अन्निल अदा व आफाली, तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जिसने मुझसे तकलीफ देने वाली चीज को दूर करके आफियत दी। इसलिए कि आदमी को जब जरूरत हो, अभी मैं आ रहा था तो मुझे तेज इस्तंजा लगा, अब वक्त भी कम है तो अब वजू करके इस्तंजा करके वजू करूंगा तो ताखिर हो जाएगी, लेकिन मैं बैठ नहीं सकता था बयान करने के लिए। अब इस्तंजा करके वजू कर लिया तो राहत हो गई, इत्मीनान हो गया। तो आदमी को जब इस्तंजा लगे और इस्तंजा आदमी ना कर सके तो कितनी तकलीफ होती है, चाहे छोटा हो या बड़ा हो। तो इसलिए कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हबा अन्निल अदा व आफ़ानी, तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जिसने तकलीफ दे चीज को मुझसे दूर कर दिया और आफियत दे दी, सुकून दे दिया, इत्मीनान दे दिया। ये तो समझ में आ रहा है, लेकिन गुफरान जो कहते हैं, ये पढ़ने से पहले गुफरान जब आदमी बैतुल खला से निकलता है तो कहता है, तो क्यों कहता है, अल्लाह के नबी क्यों कहते थे? तो उलमा ने दो बातें फरमाई हैं। एक तो यह है कि ऐ अल्लाह इतनी देर बशरी जरूरत में 10-5-15 मिनट जो गुजरे हैं, ऐ अल्लाह तेरी याद के बगैर गुजर गए, मुझे माफ फरमा दे। हालांकि बशरी जरूरत है, तकाजा है, वहां उसने अल्लाह का नाम नहीं लिया तो कोई गुनाह नहीं किया है, लेकिन जिंदगी का इतना वक्त अल्लाह की याद के बगैर गुजर गया, ऐ अल्लाह इस पर मुझे माफ फरमा दे। और बात एक दूसरी बात भी कही गई है कि बैतुल खला में अल्लाह का नाम लेने, जिक्र करने, तिलावत करने को मना किया गया है, गंदी जगह है। लेकिन कभी कभी अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की जबान से बैतुल खला में भी अल्लाह की याद जबान पे कभी आ जाती थी, बगैर किसी यानी ऐसी। तो फरमाया कि अल्लाह ऐसी जगह तेरा नाम आ गया जहां नहीं लेना, जहां माफ फरमा दे। इसलिए हदीस अम्मा जान फरमाती है, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यज़कुरुल्लाह फी कुल्ली अहवाली व अहयानी, अल्लाह के नबी अलैहि सलाम हर हाल में, हर वक्त में अल्लाह की याद, अल्लाह को याद कर, अल्लाह को याद करते, अल्लाह का जिक्र करते थे। तो एक तो यह कि अल्लाह को कसरत से याद करने की बात कही गई है, लेकिन अफसोस की बात है कि जितना अल्लाह ने याद करने को कहा उतना अल्लाह को भूला हुआ इंसान है। अल्लाह को याद लोग कम करते हैं, कम से कम सुबह शाम की तस्बीहात ही कर लेते हैं, तीसरा कलमा 100 मरतबा, दरूद शरीफ 100 मरतबा, इस्तग़फ़ार 100 मरतबा कर लेते हैं। तो यार ये मौजू पर मुझे बोलना नहीं है। दूसरी जो चीज कसरत से कही गई है वो ये कि माल खर्च करो, इसलिए कि ज़कात तो फर्ज है, वो तो देना ही देना है, नहीं देंगे तो उसके लिए वाइदे हैं, अजाब है और इकाब है, कुरान में भी और हदीसे में भी बहुत सख्त वाइदे हैं। अगर कोई आदमी अपने माल की पूरा हिसाब करके ज़कात नहीं निकालता है तो बड़ी सख्त वाइद है, वो माल अजदे की शक्ल में आएगा और उसके सोना चांदी जो उसने जमा करके रखा है उसे आग पर तपाकर उसके पहलुओं को, उसके और उसके पीठ को और उसके पेशानी को दागा जाएगा, और सांप जहरीला सांप होगा और उसे काटेगा और कहेगा अना कंजुक अना माल, तेरा माल हो, तेरा खजाना हो। तो और ज़कात तो देनी है, ज़कात के अलावा भी माल में फरमाया कि बहुत हुकूक हैं, यानी कि सब मैंने ज़कात दे दी तो मेरा हक अदा हो गया, काफ़ी है। कुरान करीम में तो ज़कात के लिए सिर्फ 7 जगह है हुक्म, लेकिन ततव्वो तसदके के लिए, खैरात के लिए, इन्फाक के लिए, उसके लिए कई बेशुमार आयते हैं। सहाबा पूछा करते थे, यह सलून का मादा इन्फिकून, अल्लाह के नबी कितना खर्च करें? फरमाया उलिल अफ, तुम्हारी जरूरत से जितना बाकी सब खर्च करो। तुम्हारी जरूरतें जो है खाना पीना पहनना, शादी और सवारी, ये तुम्हारी 5 बड़ी जरूरतें हैं, इसमें जरूरत जितनी है उतना रख कर बाकी जो बचे सब खर्च करो। ख्वाहिशात के पीछे ना पड़ो, ख्वाहिशात की हद नहीं है, ख्वाहिशात तो ला तुअद्दु वला तुहसा, ला मुतनाही हैं ख्वाहिशात,
किसी आदमी की पूरी नहीं होती हैं। अगर ख्वाहिशात के पीछे जाए तो आदमी ज़कात भी नहीं दे सकता है, ज़कात का पैसा भी ख्वाहिशात में लगेगा। इसे फरमाएं कि जो बचे, कुल अफ के माने होते हैं जो बचा वो सब खर्च कर दो। फिर पूछा यह सलून का मादा इनफिकून, क्या खर्च करें, क्या मतलब है किन पर खर्च करें। फरमाएं कि अपने वालिदैन पर, रिश्तेदारों पर खर्च करो, यतीमों पे खर्च करो, मिस्किनों पे खर्च करो, और जो इब्नु सबील हैं यानी मुसाफिर हैं उन पर खर्च करो। यानी मसारिफ भी बताएं किन किन पर खर्च करना चाहिए। तो मैं आज करना चाहता हूं कि हमारा दीन इस्लाम ने अपने मानने वालों का मिजाज खर्च करने का बनाया है, और जहां भी खर्च करने को कहा है वहां कहा है अनफिको मिम्मा रज़क़नाकुम। अजीब बात है, हर जगह आप देखिए कि खर्च करो उसमें से जो हमने तुमको दिया है। तो यहां मिम्मा रज़क़नाहुम, कुरान करीम की जो पहली सूरत है सूरह बकरा, जिसकी इब्तदाई आयतें हैं अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन। ये कुरान मुत्तकियों के लिए हिदायत है। मुत्तकियों की क्या सिफात हैं? बुनियादी तीन सिफात बयान की, अल्लज़ीन युमिनून बिल गैब व युक़ीमूनस सलाह व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून। गैब पर ईमान रखते हैं, नमाज एहतमाम से पढ़ते हैं, और जो कुछ हमने दिया उसमें से खर्च करते हैं। व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून एक नुक्ते की बात है। युन्फिकून को बाद में जिक्र किया है, मिम्मा रज़क़नाहुम को पहले लेकर आए। इन्हें पहला अकीदा सही करो, तुम्हारे पास जो माल है वो तुम्हारा नहीं हमारा दिया हुआ है। जब ये अकीदा होगा और इसका इस्तेहज़ार होगा तो खर्च करना आसान होगा कि मेरे पास जो है मेरा नहीं है, वो अल्लाह का दिया हुआ है, वही मांग रहा है। व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, इसलिए फरमाया अस्सदक़तु बुरहान। हदीस में है ना, क्या सदका बुरहान है, बुरहान के माने दलील है। क्या दलील है सदका, दलील है, क्या मतलब है इसका? उलमा लिखा है कि सदका दलील है के माने ये हैं कि बंदे के ईमान पर दलील है। क्या मतलब है कि बंदे का ईमान है कि अल्लाह जो कुछ मेरे पास है तेरा है, मेरा नहीं है, और तो कह रहा खर्च करने में खर्च करूंगा, और मैं खर्च करूंगा तो देगा। इसलिए कि खर्च करने से लोग समझते कम होता है, कम नहीं होता है, खुदा बढ़ाते हैं। जो हदीस मैंने आपके सामने पढ़ी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मा मिन यौमिन युस्बिहु फी युस्बिहुल इबादु फी, हर दिन जब बंदे सुबह करते हैं मलकान यंजिलान, दो फरिश्ते उतरते हैं। औजारे के फरिश्ते का उतरना अपनी मर्जी से नहीं होता, अल्लाह की मर्जी से होता है, अल्लाह उतारते हैं, अल्लाह भेजते हैं। इसलिए कि फरिश्तों के बारे में कुरान कहता है ला यासून अल्लाह मा अमरहुम व यफअलून मा युमरून, फरिश्ते वही करते हैं जो अल्लाह उन्हें हुक्म देते हैं। फरिश्तों का आना जाना अपनी मर्जी से नहीं है कि अपनी मर्जी से आगे अपनी मर्जी चले गए जैसे हम लोग करते रहते हैं, ऐसा नहीं है। फरिश्ते तो वो करते हैं जो अल्लाह की तरफ से हुक्म होता है, तो अल्लाह के हुक्म से उतरते हैं कि मलकान यंजिलानी, चुनाचे उनमें से ये कहता फयकूल अहदुहुमा, ये कहता है अल्लाह फरमाया अल्लाहुम्मा आती मुनफिकन खलफा, ऐ अल्लाह जो तेरे बंदों में से जो खर्च कर रहा है ऐ अल्लाह उसको उसका बदल अता फरमा। ये दुआ फरिश्ते की है, और फरिश्ता खुद दुआ नहीं कर रहा है बल्कि अल्लाह के हुक्म से कर रहा है। जब अल्लाह के हुक्म से है तो अल्लाह कबूल करें, वह कि अल्लाह ही कहलवा रहे हैं। फरिश्ते इसके हक में दुआ कर, मैं कबूल करूंगा। अल्लाहुम्मा आती मुनफिकन, मुनफिक के माने खर्च करने वाला। अल्लाहुम्मा आती मुनफिकन खलफा, और दूसरा क्या कहते हैं इसके बरस वयकूल आखर अल्लाहुम्मा आती मुमसिकन तलफा, अल्लाह जो रोक रोक के रखता है, खर्च नहीं करता है, चमड़ी जाए दमड़ी ना जाए, कंजूस मक्खी चूस बना रहता है, वाजिबी हुकूक भी अदा नहीं करता है, जकात भी नहीं देता है, तत्वात में क्या खर्च करेगा, सदका क्या करेगा। जिन पर खर्च के जिम्मे वहां भी नहीं खर्च करता है, ना बीवी को देता ना बच्चों को देता है, ना रिश्तेदारों को देता ना यतीमों बीवाओं को देता है, सिर्फ पैसा कमाना और जमा करना और ख्वाहिशात पे खर्च करना, अल्लाह ताला की नामर्जियात पे खर्च करना। फरमाते अल्लाहुम्मा आती मुमसिकन तलफा, ऐ अल्लाह जो माल रोक रोक के रखता है ऐ अल्लाह उसके माल को तलब फरमा, जाय फरमा, हलाक फरमा।
ये फरिश्ते की बद्दुआ है, वो फरिश्ते की दुआ है। ये फरिश्ता दुआ करता है मुनफिक के लिए, खर्च करने वाले के लिए। और जो जो इंसान रोक रोक के पैसा रखता है, फरमाया कि उसके लिए फरिश्ता बद्दुआ करता है। चुनाचे कुरान करीम में बेशुमार आयते हैं जहां अल्लाह ताला ने, चुनाचे सूरह बकरा की तीसरे पारे की जो जो दूसरा रुकू शुरू हो रहा है, उसके बाद आयतुल कुर्सी आती है, उसकी आयत मैंने आपके सामने तिलावत की। अल्लाह ताला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, खिताब ईमान वालों से, बेईमानों से नहीं। बेईमान क्या खर्च करेगा? ईमान वाला जिसका आखिरत पर ईमान है, और जो खर्च करेगा उसके मिलने पर ईमान है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, मन ज़ल्लज़ी यक़रिदुल्लाह क़र्ज़न हसना, कि तुम में से कौन है जो अल्लाह को कर्ज हसना दे। अल्लाह ने हुक्म नहीं दिया, एक सवाल के अंदाज में पूछा है। तफसीर इब्ने कय्यिम जो वो जो है अल्लामा तैमिया के शागिर्दों में अजीब हैं, उनकी अजीब अजीब किताबें, ज़ादुल माद उनकी किताब है, बहुत मोटी किताब है हदीस की, तकरीबन सारी हदीसों को उन्होंने जमा किया है। उन्होंने इस आयत की तफसीर में अजीब बात कही है, अल्लाह ताला ने हुक्म नहीं दिया खर्च करो, बल्कि मन ज़ल्लज़ी यक़रिदुल्लाह क़र्ज़न हसना, तरगीब है, अजीब अंदाज कि तुम में से कौन है जो अल्लाह को कर्ज दे। अब जाहिर है कि जब कर्ज मांगा जा रहा है तो जाहिर के कर्ज लौटने वाली चीज है। अगर आप किसी को कर्ज देते हैं, वो कर्ज वापस होता है, और कर्ज मांगने वाला वो मालदार है, कर्ज मांगने वाला वफादार है, कर्ज मांगने वाला वो मोहसिन है, किसी का माल खाता नहीं है, वो कर्ज लेकर तिजारत में लगाता है और माल बढ़ाता है, और कर्ज भी वापस करता है, और अज़ाफ़ा मुज़ाफ़ा कई गुना बढ़ा करके उसे वापस करता है। तो कर्ज देने वाले को क्या लगता है कर्ज देने में? वो तो कहेगा मेरा भी कर्ज ले लो, मेरा भी कर्ज ले लो, मेरा भी कर्ज ले लो। कि साहब आप वापस भी करने वाले, इसलिए कि आपसे टाल मटोल की कोई भी जो है यदि टाल मटोल करने वाले नहीं है। आप मालदार हैं फिर भी कर्ज मांग रहे हैं, आप जो है वफादार हैं, हर वादा पूरा करते हैं, मोहसिन हैं, एहसान करते हैं, और फिर तिजारत में लगाकर आप जो है बहुत बड़ा चढ़ाकर वापस करने वाले हैं। तो आदमी जो है कर्ज देने में उसे बाग नहीं होती, बल्कि जल्दी से कहता ले लो मेरा कर्ज, ले लो मेरा कर्ज। चुनाचे सहाबा इकराम के अजीब व गरीब वाकियात हैं। जब हजरत अल्लाह ताला ने अपने नबी पर यह आयत उतारी, लन तनारुल बिर हत्ता तुनफिकु मिम्मा तुहिब्बून, कि तुम नेकी की हकीकत पा नहीं सकते जब तक कि तुम वो खर्च ना करो जो तुम्हें महबूब है। बहुत से लोग रद्दी चीजें देते हैं, बेकार चीजें देते हैं, जो घर में नहीं खा सकते गरीब को देते हैं, जो पहन नहीं सकते गरीबों को पहनाते हैं। जैसे हमारे यहाँ कहते हैं, बासी रोटी फकीर को दे दी, बासी दाल फकीर को दी, अच्छी चीज दो। जब आयत उतरी है तो हजरत अबू तलहा अंसारी एक सहाबी हैं, मदीने के हैं, अंसार में से हैं, वो मदीने में बहुत मालदार आदमी थे। माल उनका मदीने में खजूर का बाग था जिसका नाम बैरुहा था, किताब में लिखा है। इस आयत के ज़ैल में उनका वाकया लिखा है कि वो कसीरुल माल वाले ने खजूर का बाग वो भी मस्जिद नबी के बिल्कुल सामने, उसमें मीठा पानी का कुआं था, और बड़ी बात यह कि अल्लाह के नबी उसमें तशरीफ ले जाते थे, खजूर खाते थे, पानी पीते थे, अल्लाह के नबी की उसमें आमद और रफ थी। चुनाचे वो आए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और आके कहने लगे, अल्लाह के नबी, अल्लाह ताला ने आप पर यह आयत उतारी है, लन तनारुल बिर हत्ता तुनफिकु मिम्मा तुहिब्बून, कि तुम नेकी की हकीकत को नहीं पा सकते जब तक कि वो माल वो खर्च ना करो जो तुम्हें महबूब है। अल्लाह के नबी, मेरे मालों में से सबसे महबूब माल मेरा ये बाग है जिसका नाम बैरोहा है, इसमें पता नहीं 600 से ज्यादा खजूर के दरख्त थे, मीठा पानी का कुआं था। मीठा पानी का कुआं मदीने में बड़ी नेमत है, हमको मालूम नहीं होता है कि साहब जी हमको पानी मैसर है, और बाग भी फलता था, और फिर अल्लाह के नबी की तशरीफ आवरी होती थी, अल्लाह के नबी बाग मुझे महबूब है, लिहाजा मैं आपके हवाले करता हूं, आप जहां चाहे इसको आप खर्च कर दीजिए। अल्लाह के नबी की बाँचे खिल गई, आप खुश हो गए, बख बख मालुन राबिहुन मालुन राबिहुन, क्या खूब है, क्या खूब है, माशाल्लाह ये बड़ी तिजारत तुमने की है, मालुन राबिहुन।
फिर आपने फरमाया कि मैंने तुम जो जो कहा सुन लिया, समय तो माकुलता कि जो तुमने कहा मैंने सुन लिया है, मैं कहता हूं कि तुम इसको अपने बनु आमाम में यानी अपने रिश्ते के भाइयों में, चचाजाद फूफीजाद और तायाजाद जो रिश्ता पीछे के भाई आइए भाई बहन है उनमें खर्च कर दो। चुनाचे उन्होंने कहा अल्लाह के भी ठीक है जैसे आप फरमाएंगे, चुनाचे उन्होंने अपना पूरा बाग जो है अपने रिश्तेदारों में खर्च कर दिया। उलमा लिखा है बल्कि हदीस है अगर मिस्कीन पे खर्च करो एक सदके का सवाब मिलेगा, रिश्तेदारों पर खर्च करो जो वाकई गरीब हैं दोहरा सवाब मिलेगा, एक आपको सदके का सवाब मिलेगा एक सिला रहमी का सवाब मिलेगा। आमतौर से लोग दुनिया वालों पर खूब खर्च करते हैं, खुद रिश्तेदारों में कोई चचा है कोई मामू है कोई ताया कोई फूफी है कोई खाला है कोई भांजा है कोई भतीजा है, वो बेचारे गरीब होते हैं जरूरतमंद होते हैं, उन पर कोई खर्च करने के लिए तैयार नहीं होता है, नाम के लिए लोग खर्च करते हैं। चुनाचे फरमाया अबू हजरत अबू तलहा ने सारा बाग खर्च कर दिया और खुश हो गए अल्हम्दुलिल्लाह आज मैंने जो है अल्लाह का करम है। इसरा अबू दहदा जब ये आयत सुनी है उनका भी वाक्य लिखा है, उनका भी एक बाग था और जाके का ये वाक्य मंजल लजी फरीदुल्लाह कर्दन हसना के ज़िले में लिखा है। ये जब आयत सूरह हदीद की उतरी है अबू दहदा वो उनका बाग था बाग ही में घर था, चुनाचे आयत सुनने के बाद गए और बाग के बाहर खड़ो कर कहा या उम्मे दहदा उखरुजी, ए उम्मे दहदा बाहर निकल आओ। चुनाचे वो बाहर आई, दहदा उनकी बेटी थी, इनकी कुन्या अबू दहदा थी, बीवी की कुन्या उम्मे दहदा थी, बाहर आओ। कह लगे अल्लाह ताला ने आज ये आयत उतारी है नबी पर, मन दल्लज़ी युक़रिदुल्लाह क़र्ज़न हसना, के कौन है जो अल्लाह को कर्ज हसना दे, लिहाजा मैंने नीयत कर ली कि ये बाग अल्लाह को कर्ज हसना दूँ, लिहाजा निकल आओ। ये वाकियात हम लोगों को अफसाने लगते हैं इसलिए कि मिजाज खर्च करने का नहीं है, आखिरत सामने नहीं है। अगर हमारी बीवी होती तो ताना देती, दिमाग खराब है, बाग ये है उसी में घर है उसी में रहना है, आप बाग जो है अल्लाह को खर्च दे रहे हैं। बीवी भी उस जमाने की थी, उन्हीं की उन्हीं अल्लाह के नबी की सहाबिया थी, उन्हीं की बीवी थी। कहने लगी वाह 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 क्या आपने इरादा किया, बहुत अच्छी बात है, चलो आप चलते बाहर। और अल्लाह के नबी के साथ अल्लाह के नबी ये मेरा बाग है, आप पर अल्लाह ने आते उतारे, मन अल्लज़ी युक़रिदुल्लाह क़र्ज़न हसना, लिहाजा मैंने अल्लाह को कर्ज हसना दे दिया। उनको पता था कि हम दे जो दे रहे हैं वो लेने के लिए दे रहे हैं, हमारे जहन में क्या होता है दे रहे तो दे दिया अब कुछ नहीं मिलने वाला है, जो आदमी दे रहा है वो लेने के लिए दे रहा है। सारे सहाबा का मिजाज यही था। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने अपने जमाने खिलाफत में जब खलीफा बने तकरीबन 10.5-11 साल खलीफा रहे, अल्लाह ने बहुत दौलत अल्लाह ने दी, चुनाचे उन्होंने एक मरतबा अपने गुलाम को बुला के कहा ये 400 दीनार हैं। दीनार जो है वो सोने के सिक्के होते थे, दिरहम चांदी के सिक्के होते थे, असली समन नहीं थे वो, सोना चांदी असल समन है, हमने सोना चांदी के बदले ये जो है यानी कागज के पेपर हैं, कागज के नोट हमारे पास हैं, अगर ये अगर जो अगर पानी में गिर जाए फट जाए कोई कीमत नहीं है, अगर वो कैंसिल हो जाए 1000 का नोट तो सारे नोट खराब हो जाएंगे, नोटबंदी हुई थी ना, हजार के नोट सब खत्म हो गए बेकार हो गए, लेकिन सोना चांदी अगर वो समानहीन है तो आप क्या करेंगे, कैसे उसके कैंसिल करेंगे, उसके उस नोटबंदी कैसे करेंगे, वो सोना सोना है चांदी चांदी है। तो दीनार 400 दीनार आज के लाखों रुपए होते हैं वो, बल्कि करोड़ से ज्यादा होते हैं। तो 400 दीनार एक थैली में रखकर अपने खादिम से कहा ले जाओ इसे ले जाकर हजरत अबू उबैदा बिन जर्राह को दो। अबू उबैदा बिन जर्राह को सब जानते हैं, अशरे मुबशरा में से हैं, उन 10 सहाबा में से हैं जिनको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही मजलिस में कहा था अबू बकर फिल जन्ना, उमर फिल जन्ना, उस्मान फिल जन्ना, अली फिल जन्ना, तलहा फिल जन्ना, ज़ुबैर फिल जन्ना, सईद फिल जन्ना, साद फिल जन्ना, अब्दुल रहमान इब्न औफ फिल जन्ना, अबू बेला फिल जन्ना, ये 10 सहाबा को इनको अशरे मुबशरा कहा जाता है एक ही मजलिस में अल्लाह के सलाम ने जन्नत की बशारत दी थी। उनमें वो सहाबी और फातिहीन मिस्र में से हैं। अबू बेला रजी अल्लाह उनका की कबर जो है वो उर्दुन में, हम 3-4 मरतबा आ गए उनकी कबर पर, उनकी कबर पर लिखा हुआ है लिकुल्ली उम्मतिन अमीन व अमीन हज़लुम अबू बेला बिन जर्राह, और उम्मत का एक अमीन होता है
मेरी उम्मत का अमीन अबू उबैदा बिन जर्रा है। कैसे लोग थे, कहा इनको ले जाओ। ले जाकर अबू उबैदा बिन जर्रा को ये 400 दीनार की थैली अशरफियों की, सोने की सिक्कों की दो, और आगे कहा देने के बाद फौरन वापस ना आना। फतल्लहु सआतन, के देने के बाद उनके घर में थोड़ी देर रुकना। हत्ता तरा मादा तस्ना, के देखो कि वो करते क्या है। चुनाचे वो गए लेकर, और ले जाके कहा कि अमीर मोमिनीन हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने आपको ये तोहफा दिया है, और फरमाया कि इसको आप अपनी जरूरतों में खर्च करें। ये भी फरमाया जरूरतों में खर्च करें। हम होते तो पता नहीं क्या क्या करते, क्या क्या खुशी मनाते, क्या क्या प्रोग्राम बनाते, इसको यहां खर्च करना है, इसको वहां खर्च करना है। लेकिन वो गुलाम का कहना है कि मैं खड़ा देखता रहा। हजरत ने अपनी बांदी को बुलाया, बुला के कहा कि ये 7 दीनार फला को दे देना, ये 8 दीनार फला को दे देना, ये 5 दीनार फला को दे देना। यानी उसी मजलिस में थोड़ी देर में 400 दीनार सब तकसीम कर दिए। एक दीनार अपने पास नहीं रखा, आया था हजरत के पास से, खलीफा के पास से, और मांगा नहीं था, बगैर इशराफ के आया था, लेकिन सब खर्च कर दिया। चुनाचे गुलाम ने आके कहा कि हजरत ये हुआ कि मैंने दिया और ठहरा, उन्होंने बुलाकर 7, 8, 5 दिनों फला फला को कहकर सब तकसीम कर दिया। कहता है कि जब हजरत आया, वो गुलाम आया, तो हजरत ने एक और थैली तैयार कर रखी थी, वही 400 दीनार की, और कहा इसको मुआज ने जबल को ले जाके दे देना। मुआज ने जबल भी बड़े सहाबा में से हैं, इनके बारे में आपने सुना है कि आलम उम्मती बिल हलाल वल हराम मुआज बिन जबल, मेरी उम्मत में सबसे ज्यादा हलाल और हराम के मसाइल का जानने वाला मेरा मुआज बिन जबल है। उनकी कब्र भी जॉर्डन में है, उनकी कब्र पर भी हम लोग गए थे, आज भी उनकी कब्र से खुशबू निकल रही है, खुशबू फूट रही है। बड़े मुफ्ती थे मदीने के, अल्लाह के नबी की मौजूदगी में फतवा दिया करते थे, अल्लाह ने बड़ा इल्म दिया था। चुनाचे उनके पास ले गए, उनसे वहां भी यही फरमा कि देने के बाद थोड़ी देर रुके रहना, हो सकता है जो करते देख कर आके मुझे बताना। चुनाचे वो भी जब लिया कर दिया, कहा कि इसको आप अपनी जरूरतों में खर्च करने के लिए हजरत ने अमीर मुनी ने आपको इनाम और तोहफा दिया है, तो लिया। उन्होंने अपने बांदी को बुलाया और बांदी को फला के घर में इतना दे दो, फला के घर में इतना दे दो, फला के घर में इतना दे दो। ये तकसीम कर रहे थे, लिखा है रिवायत में कि बीवी ने झांका, क्या कर रहे हैं हजरत, तो देखा इतना दे फला दे रहे। कहने लगे कि वल्लाहि नहनु मसाकीन, हम भी तो जरूरतमंद हैं, कसम खा के कह रही, हमारे औरतों की तरह नहीं कैसा अंदर कुछ रहता बाहर कुछ जाहिर करती हैं। हालांकि वाकई अंदर कुछ नहीं था, ना हम कसम का कि हम भी जरूरत में मिस्कीन हम भी हैं, हमको भी कुछ दे तो अच्छा है। चुनाचे हजरत ने कहा कि उस वक्त तक सिर्फ 2 दीनार बचे थे, 400 दीनार में से सिर्फ 2 दीनार बचे थे, कहा ले ले ले, यूं डाल के यूं फेंक दिया उनकी तरफ, ले ले अगर तुझे भी जरूरत है 2 ले ले। चुनाचे कहते हैं कि जब वो वापस आए और आके हजरत को सुनाया, हजरत खुश हो गए, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथी ऐसे हैं जिनके दिल में माल की मोहब्बत नहीं है। फरमा हुम इख्वतुन बादुहुम मिन बाद, ये सब आपस के भाई हैं, सब की सिफात यही है। हमारा ये कहा कोई सखी होता है तो लोग उसके सखावत का डंका लोग बजाते हैं, वहां सब सखी थे, सब में सखावत थी। इसलिए कि जैसे मैंने अर्ज किया, हमारा जो दीन दीन इस्लाम है वो दीन इन्फाक है, दीन इमसाक नहीं है। एक और वाकया मैं आपको सुनाता हूं, कितने वक्त कितनी देर है, हो गया वक्त, ठीक है। शबीब इब्न शैबा एक बहुत बड़े आलिम गुजरे हैं, बगदाद कूफा बसरा के रहने वाले, कूफा में जो बसरा है वहां के रहने वाले, उनसे रिवायत है, वो कहते हैं कि एक मरतबा हम बगदाद से मक्के के लिए चले, एक काफिले की शक्ल में चले, और बगदाद से हम जो है खाने पीने का सामान लेके चले, ज़ादे राह ज़ादे सफर। चुनाचे रास्ते में ये जंगल मिला, वहां भूख लगी, तो दोपहर के लिए हमने दस्तरखान बिछाया, खाने के लिए दस्तरखान बिछाया। हम खाने के लिए बैठे थे कि इतने में एक आराबी, आराबी कहते हैं देहात का रहने वाला, कुछ ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं होता है, वो हमारे सामने आया, और उसके साथ जो है एक बांदी थी, वो भी अफ्रीकन बांदी थी, वो आई, वो हमारे सामने खड़ा हुआ और आके कहने लगा कि आप में से कोई आदमी ऐसा है जो कुरान पढ़ना जानता है, अन्य लिखना पढ़ना जानता है, कुरान भी पढ़ना जानता है, लिखना पढ़ना भी जानता है।
तो ताकि मैं उससे कुछ लिखाना चाहता हूं, एक तहरीर लिखाना चाहता हूं। तो हजरत शबी बिन शैबा कहते हैं, हमने उसे कहा भाई ठीक है, तेरी बात सुन लेंगे, तेरा मकसद पूरा करेंगे, पहले बैठ के खाना तो खा ले हमारे साथ जंगल में, हमारे साथ खाना तो पहले खा ले, बाद में तेरी बात सुनेंगे जो कुछ करना है। उसने कहा मेरा रोजा है। हजरत फरमाते कि जंगल में देहाती आदमी कह रहा रोजा है, हालांकि रमजान नहीं था वो। रमजान में भी आदमी सफर में हो तो रोजा ना रखने की गुंजाइश है, गैर रमजान में और जंगल और गर्मी का मौसम है, वो देहाती रोजा रखे हुए हैं। चुनाचे कहते हैं हमको बड़ा ताज्जुब हुआ कि हमने तो रोजा नहीं रखा लेकिन देहाती रोजा रखे हुए हैं जंगल में। थोड़ी बार हम दोपहर का खाने से फारिग हो गए, फलम्मा फरगना मिन गदा इना, गदा कहते दोपहर के खाने को, हमने दोपहर के खाने से तोशा लाए थे फारिग हो गए। हमने उसको बुलाया और बुला के कहा भाई आओ, तो तुम क्या चाहते हो, क्या लिखाना चाहते हो? तो उसने कहा कि कुरान करीम में फलक्तहम अलअक़बा वमा अदराका मलअक़बा फक रक़बतन औ इत'आमुन फी यौमिन ज़ी मस्ग़बा यतीमन ज़ा मक़रबा औ मिस्कीनन ज़ा मत्रबा, ये आयतें पढ़ी। उसने कहा कि देखो मैं जो लिखाना चाहता हूँ वही लिखना, मेरे जो मैं जो लिखा हूँ उसके खिलाफ कुछ ना लिखना। ये कहकर कहा ये जो बांदी है इसको मैं अल्लाह के लिए यौम अकबा के लिए आज़ाद करना चाहता हूँ, ये मेरी बांदी है और अल्लाह की रजा के लिए, हालांकि मुझे जरूरत है इसकी, लेकिन कुरान करीम कहता है तुमने वो घाटी पार की। घाटी कहते दो पहाड़ों के दरमियान में जो वास्ता होता है वो, या पहाड़ की चोटी को, पहाड़ की बड़ी सिर को कहते हैं। तो गया कि आखिरत की बड़ी घाटियां हैं उसे पार की, वो पार करने का क्या तरीका है? फक्को रकबा, गुलाम को आजाद करना, और फिर सब भूख के दिनों में यतीम को और जो है आदमी जो मिस्कीन उसे खाना खिलाना, यतीम में भी जो तुम्हारा रिश्तेदार है उसको खिलाओ, और जो मिस्कीन है सा मतलब मैंने बहुत सख्त शिद्दत से वो उसकी मस्कनत है, जरूरत है, उसे खाना खिलाओ, ये आखिरत में काम आएंगे। यानी अगर तुम किसी यानी गुलाम को आजाद करो या किसी मिस्कीन और यतीम को खाना खिलाओ तो गोया कि तुमने आखिरत की घाटियां पार कर ली। लिहाजा मैं चाहता हूं कि आखिरत के दिन की घाटी पार हो जाए और अल्लाह राजी हो जाए, इसके लिए मैं इस बांदी को आजाद करना चाहता हूं। लिहाजा तुम ये लिखो कि ये बांदी है और फला की बांदी है, और वो आदमी इस बांदी को अल्लाह के लिए और लियोमिल अकबा के लिए आजाद करना चाहता है, ये लिखो तुम। चुनाचे शबीब ने शबीब कहते हैं, शैबा कहते हैं कि मैं जब वापस गया मक्के मुकर्रमा से और जो है बसरा पहुंचा, बसरा से कूफा पहुंचा, उस वक्त खलीफा महदी थे, महदी। तो नाचे मैंने उनको सारा किस्सा सुनाया, ऐसा हुआ ऐसा हुआ, एक देहाती आदमी मिला उसने ये किया, तो महदी ने खुश होकर कहा उसने एक बांदी गुलाम आजाद किया अपनी आखिरत के लिए, मैं उसकी आखिरत बनाने के लिए 100 बांदियां आजाद करता हूं। उस एक अल्लाह के बंदे ने जो देहाती है और देहात और जंगल में है और तुमसे लिखाकर एक तहरीर ले रहा है ताकि मैं आखिरत में ये बांदी का आजाद करना मेरे लिए आखिरत के बनने का सबब बने, लिहाजा मैं महदी खलीफा हूं, लिहाजा उसको एक बांदी का सवाब नहीं, उसके सवाब के लिए मैं और मजीद 100 बांदियां आजाद करता हूं ताकि उसे सवाब मिले। मेरे दोस्तों अर्ज ये करना है, इस तरह देहातियों में भी इन्फाक का मिजाज था, शहरी में भी था, यानी गोया कि हर आदमी अपने पास नहीं होता था तब भी किसी बाग में जाके मेहनत मजदूरी करके वो लाके अल्लाह के रास्ते में खर्च करने का मिजाज। सिर्फ हमारे जहन में क्या था, मालदार ही खर्च करता है, गरीब का नहीं खर्च, गरीब तो लेने वाला मालदार देने वाला, ऐसा नहीं है। हर आदमी को खर्च करना चाहिए, इसलिए कि हर आदमी जब खर्च करेगा आखिरत बनेगी। चुनाचे जो आयत मैंने पढ़ी थी मुख्तसर तर्जुमा करता हूँ, अल्लाह फरमाते ईमान वालो खर्च करो उसमें से जो अल्लाह ने तुम्हें दिया है उस दिन के आने से पहले जहाँ कोई खरीद और फरोख्त नहीं होगी। इसलिए कि आदमी जो नफा कमाता है खरीद फरोख्त करके कमाता है, व्यापार करके तिजारत करके कमाता, वो तिजारत नहीं चलेगी। इसी तरह वहाँ दोस्तियाँ भी नहीं चलेंगी, भाई दोस्त से काम बन जाएगा, फला दोस्त काम आ जाएगा, वहाँ तो हर एक को अपनी पड़ी हुई होगी। और फरमाया वहाँ सिफारिश भी नहीं चलेगी, कोई सिफारिश कर दे भी फला मिनिस्टर है और फला गवर्नर है, फला बड़ा आदमी सिफारिश कर दे तो काम चल जाएगा, ऐसा भी नहीं होगा। जो भी सिफारिश करेगा वो अल्लाह के हुक्म के बाद करेगा, इजाज़त के बाद करेगा।
अल्लाह के नबी खुद फरमाते हैं मैं भी सिफारिश नहीं कर सकता जब तक अल्लाह इजाजत ना दे। और सबसे पहले सिफारिश के अल्लाह ताला हमारे नबी को इजाजत देंगे, उसके बाद और लोग भी सिफारिश करेंगे, लेकिन कोई अपनी तरफ से सिफारिश नहीं कर सकता जब तक कि अल्लाह का इज़्ज़त ना हो, अल्लाह की इजाजत ना हो। मिन क़ब्ल अन यातिया यौमुल ला बैउन फीही वला खुल्लतु वला शफाअ, उस दिन के आने से पहले जब न खरीदो फरोख्त होगी और ना जो है वहां दोस्ती चलेगी ना सिफारिश चलेगी, उससे पहले पहले अल्लाह ने जो कुछ दिया उसे खर्च कर लो। खर्च करोगे तो तुम्हारी आखिरत बनेगी। खर्च करने के बड़े नफी उलमा लिखे हैं, इस वक्त मौका नहीं है, वह खत्म हो गया। अल्लाह ने चाहा तो कभी और किसी और मजलिस में इंशाल्लाह शेयर कर सकते हैं। अल्लाह से दुआ कर अल्लाह ताला हम सबको जो दीन इस्लाम दीन इन्फाक है इस इन्फाक पर अमल करने की, खर्च करने की और अपनी आखिर बनाने की खुदा तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।